कोल्ड पर बैन लगा दिया गया है और सीएम मोहन यादव ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी है। कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद सरकार ने फैसला लिया है। उन्होंने बताया कि तमिलनाडु सरकार की जांच रिपोर्ट के आधार पर बैन का फैसला लिया गया है। तमिलनाडु सरकार की जांच में कफ सिरप में जहरीला केमिकल डाइथिलीन ग्लाइकोल मिला था। कफ सिरप बनाने वाली कंपनी के दूसरे प्रोडक्ट्स पर भी बैन लगाया गया है। मध्य प्रदेश और राजस्थान से मासूम बच्चों की मौत की खबर ने पूरे देश को झकझोर दिया है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप के चलते बीमार हुए करीब 30 बच्चों को महाराष्ट्र के नागपुर में